हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रवि। आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का सबसे अच्छा कंप्यूटर रिपेयर सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर। आज हमारे पास एक ये एचपी का लैपटॉप आया हुआ है जिसका मॉडल है एचपी पवेलियन X360 और इसका मॉडल है MCD। इसमें प्रॉब्लम मैं आपको दिखाता हूँ कि ये हमारे पास किस प्रॉब्लम के लिए आया। अभी मैंने इसको खोल रखा है। बैक साइड से आप देख सकते हैं कि मैंने जो इसका मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड हटा दिया है। इसका तो फर्स्ट जो है वो मदरबोर्ड के लिए आया है। मैं आपको मदरबोर्ड भी दिखा देता हूँ इसके मदरबोर्ड में क्या प्रॉब्लम है। इसका जो मदरबोर्ड है आप देख सकते हैं कि ये मदरबोर्ड यहाँ पर जला हुआ है, तो इस वजह से ये लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा। तो पहले इसका मदरबोर्ड रिपेयर होगा और दूसरी प्रॉब्लम मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका स्क्रीन से प्रॉब्लम आ रहा है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कि वो क्या प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम इसका जो ये स्क्रीन है, आप देख सकते हैं कि जब भी मैं इसको ओपन करता हूँ तो यहाँ से स्क्रीन ये पूरा डैमेज हो गया है, ये बाहर आ जा रहा है। इंजन बहुत ज़्यादा टाइट होने की वजह से ऐसा प्रॉब्लम आता है इस लैपटॉप में। तो इंजन इसमें बहुत ज़्यादा टाइट हो गया है जिसकी वजह से